नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आरआरबी एनटीपीसी अभ्यर्थी के लिए बहुत बड़ी अपडेट आया है। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में आरआरबी एनटीपीसी कैंडिडेट के लिए दोस्तों यहाँ पे अपडेट आया है। और यहाँ पे दोस्तों जो अपडेट आया है, अपलोडिंग ऑफ टाइपिंग एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट फॉर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे अपडेट दी गई है। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे जो भी यहाँ पे अपडेट आया है आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए कि मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन पे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल पे और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप में आरआरबी रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट मिल जाएगा। दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं अभी आरआरबी चेन्नई के ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ। जैसे आप आरआरबी चेन्नई के ऑफिशियल वेबसाइट में जाएगा आपको दोस्तों यहाँ पे दिखाई देगा क्लिक हेयर नोटिस फॉर अपलोडिंग ऑफ टाइपिंग एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट फॉर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट स्किल टेस्ट। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक नोटिस जो ऐसे डाउनलोड हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस एनटीपीसी ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट पोस्ट प्रोफॉर्मा फॉर एग्जामिनेशन certificate for PWBD candidate shortlisted for computer based aptitude test. The second stage computer based test CBT2 for level 5, 3 and 2 was held from 12 June 2022 to 17 June 2022. The result of pay level 5 2 were published on 18 July 2022. The CBT यानी कि computer based test skill test for shortlisted candidate of pay level 5 and 2 is tentatively scheduled from 12/8/2022 subject to the prevailing condition. In terms of para 13.4 of CA number 01/2019, the shortlisted PWBD candidate who are permanently disabled due to blindness or low vision, cerebral palsy and locomotor disability with not less than 40% permanent disability may be exempted for computer based test skill test provided they upload a scanned copy of typing skill test examination certificate issued by the competent medical board constituted by सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट इन द फॉर्मेट प्रिस्क्राइब एनेक्चर VE। यानी कि दोस्तों यहाँ पे कुछ PWD कैंडिडेट है जिसका दोस्तों यहाँ पे हु आर परमानेंटली डिसेबल्ड ड्यू टू ब्लाइंडनेस या तो फिर लो विजन या तो फिर सेरिब्रल पल्स एंड लोकोमोटर डिसेबिलिटी है एंड नॉट लेस देन 40% परमानेंट डिसेबिलिटी मे बी एग्जाम्प्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड स्किल टेस्ट प्रोवाइडेड दे अपलोड स्कैन कॉपी ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट इशू बाय द कॉम्पिटेंट मेडिकल बोर्ड। यानी कि दोस्तों उन सभी कैंडिडेट को एक टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट जो है वो आपको अपलोड करना होगा आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में, जो आपका कंस्टिट्यूट बाय द सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट इन द फॉर्मेट प्रिस्क्राइब एनेक्चर VE। यानी कि ये जो फॉर्मेट यहाँ पे दी गई दोस्तों, इस फॉर्मेट में आपको एक सर्टिफिकेट जो है अपलोड करना होगा फॉर द एग्जामिनेशन ऑफ स्किल टेस्ट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया है एज ऑलरेडी एज बाई एडवाइस इन द कंप्यूटर बेस्ड टू CBT2 रिजल्ट ऑन डेट 18/7/2022 the link for uploading of scanned copy of typing skill test examination certificate issued by the competent medical board will be provided in the website of respective RRB. The link will be available from 25/7/2022 to 28/7/2022। यानी कि दोस्तों आपको जहाँ पे अपलोड करना है वो लिंक जो है वो आपका एक्टिवेट किया जाएगा 25 जुलाई को, और ये लिंक 25 जुलाई से लेके 28 जुलाई तक एक्टिवेट रहेगा आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में। और ये दोस्तों आपको जो है द प्रो फॉर्मा ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट इज इनक्लोज एंड ऑल्सो अवेलेबल इन द एनेक्चर VE ऑफ CA नंबर 01/2019। ये दोस्तों जो आपका सर्टिफिकेट का फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट आपको यहाँ पे दी गया। आप जाके इस फॉर्मेट को डाउनलोड करके इसी फॉर्मेट पे आपको जो है बनाना है, और उसको बनाने के बाद उसको आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट में 25 से लेकर 28 जुलाई तक आपको अपलोड करना है। तो शॉर्टलिस्टेड PWBD कैंडिडेट हु सीक एग्जामिनेशन फॉर कंप्यूटर बेस्ड स्किल टेस्ट शुड अपलोड द स्कैन कॉपी ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट इशू बाय द competent medical board before the stipulated time. The candidate may view the status of their exemption of CBT computer based skill test by 1/8/2022 on the same link। यानी कि दोस्तों आपको 25 से लेकर 28 के बीच में आपको अपलोड करना है, और आपका जो स्टेटस आप चेक कर पाएंगे 1 अगस्त को आप आरआरबी के ऑफिशियल में जाके चेक कर पाएंगे। दोज कैंडिडेट अनेबल टू अपलोड द सर्टिफिकेट में रिपोर्ट एट द अलॉट CBT यानी कि कंप्यूटर बेस्ड स्किल टेस्ट वेन्यू अलॉन्ग विद द ओरिजिनल टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट फॉर सीकिंग एग्जामिनेशन। यानी कि दोस्तों अगर आपने 25 से लेकर 28 जुलाई के अंदर अगर आप अपलोड नहीं कर पाएंगे तो आपको जो है जो आपका एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट आपको लेके एग्जाम सेंटर में जाना पड़ेगा स्किल टेस्ट में, वहाँ पे जाके आपको दिखाना पड़ेगा फॉर सीकिंग एग्जामिनेशन के लिए। द कैंडिडेट आर एडवाइज टू रिक्वायर्ड to produce the same typing skill test examination certificate in original during the document verification
फेलिंग विच हिज और हार कैंडिडेट विल बी समली रिजेक्टेड। यानी दोस्तों आपको सेम जो आपका एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट है आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम पे आपको दिखाना होगा। अगर आप नहीं दिखा पाएंगे तो आपका जो कैंडिडेचर है वो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि आपका द कैंडिडेट आर एडवाइज टू ओनली रेफर द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ आरआरबी फॉर लेटेस्ट अपडेट ऑन द रिक्रूटमेंट प्रोसेस, प्लीज डू नॉट मिसलीड बाय द अनऑथेंटिकेटेड सोर्स। यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं, डेट दी गई है। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो अपडेट है ये आपका PWD कैंडिडेट के लिए दोस्तों। तो यहाँ पे जिन सभी कैंडिडेट का डिसेबिलिटी 40% से लेस देन 40% परमानेंट डिसेबिलिटी है, उन सभी कैंडिडेट के यहाँ पे जो अगर आप उन सभी कैंडिडेट को जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट जो है वो आपको अपलोड करना होगा आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में 25 तारीख से लेकर 28 तारीख के बीच में। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी अपडेट आया था मैंने आपको बता दूँ। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, और अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ऐसे ही पल पल के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।